सो गाइज आज अपाची 164V और ये रहा हमारा शुभजीत घोष ये मेरा स्कूल का दोस्त है तो इसका बाइक रिव्यू करने वाला हूँ आज मैं। तो तेरे को क्या लगता है कितना टॉप स्पीड होगा इसका? 110-20। अगर उससे ज़्यादा हुआ तो 200 रुपये देगा बोल चलो तो अब एक बार ट्राई करते हैं, ठीक है? फिर मैं निकलता हूँ करके फिर आते, ठीक है? टाटा। चलो बाय बाय मैन मैन नॉट बहन। सो हे गाइस, वेलकम बैक टू चैनल एंड यू आर वाचिंग द फाफ्लैग किड। आई होप आप लोग व्लॉग्स एंजॉय करेंगे। तो आज हमारे पास है अपाची RTR 164V। तो आज देखने वाले इसका टॉप स्पीड क्या होने वाला है पर गियर, और ये 5 गियर बॉक्स है, मतलब 5 ही गियर है इस बाइक में। तो लेट्स सी पर गियर कितना भागती है। और फन फैक्ट है इसमें भाई मोड्स है इवन। अभी जैसे अर्बन है, एक स्पोर्ट्स है, एक रेन है और एक अर्बन है। तो स्पोर्ट्स लगा के ट्राई करने वाले कितना भागती है ये। तो लेट्स सी। एकदम नई गाड़ी है, ऑलमोस्ट 2024 की है और मेरा दोस्त बहुत कम ही चलाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट गियर से। तो फर्स्ट गियर जा रही है 45, सेकेंड गियर 69, थर्ड गियर लगा दिया है 95 और ये फोर्थ गियर 115। टक डाउन होता हो थोड़ा अगर। फोर्थ गियर 122। अरे बाप रे बाप, 123 हुआ। तो फोर्थ गियर 123, ओके। तो फिफ्थ गियर लगा दिया है, लेट्स सी। तो 125 तक गई हुई है। 6, 6 कॉर्नर्स में स्टेबल है। वन 131। लगता है 131 के ऊपर जाएगी गाड़ी। लेट्स ट्राई। गाड़ी की फुल पोटेंशियल अब टेस्ट होने वाली है। 131, 2, 3, 4, 5, 6 हुई थी लगा, हाँ 6। 136 जा रही है, ओके नाइस।
136। नाइस भाई, 160 के हिसाब से 136 स्पीड कम नहीं है। और ये गाड़ी मैंने देखा कॉर्नर्स पे भी स्टेबल है भाई, अच्छी खासी स्टेबल है। इसकी ब्रेकिंग भी अच्छी है, मज़े भी लगे, लेकिन बहुत टक डाउन करना पड़ा था मेरे को। मतलब मैं पिलियन सीट में होके एकदम बैठा हुआ था, तब जाके 136 गई है वो। आप लोग कहाँ कहाँ से मेरी वीडियोस देख रहे हो? अगर कोई आउट ऑफ कोलकाता देख रहे हो तो काइंडली थोड़ा कमेंट करिएगा, तो मेरे को देख के भी अच्छा लगेगा कि बाहर से भी मेरी वीडियोस कोई देख रहा है। तो चलिए, राइड सेफ, राइड हार्ड गाइस। फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, बाय बाय।